Science paper 1, that is nothing but operating system. Before start this chapter, I would like to say please subscribe and like our channel Advocate Yadavrao Dhote Mahavidyalaya Rajura. Now we have to discuss what does mean operating system. Okay? So operating system means what? As we know that in day-to-day life we work on operating system like Windows 7, Windows 8, Windows 10. In your smartphones, you use Android operating system. In Apple phone, you use iOS operating system. So like this. So operating system nahi hai, to kya hum system ke saath communicate kar sakte hai ya nahi? That is the question. Theek hai? So operating system, ye ek interface jaisa act karta hai between the computer user and this is your computer hardware. See, this is your OS. So user can communicate with the computer hardware via operating system. मतलब यूजर को कोई भी टास्क परफॉर्म करना है, कंप्यूटर से डेटा रीड करना है, राइट करना है, मॉडिफाई करना है, कोई डेटा रिमूव करना है, तो वो सारी चीजें विद हेल्प जो होती है वो सिर्फ ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू ही होती है. अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो क्या यूजर सिस्टम के साथ कम्युनिकेट कर सकता है? राइट, क्यों नहीं कर सकता? बट इफ द यूजर वॉन्ट टू कम्युनिकेट विद द कंप्यूटर सिस्टम except operating system, then user must have a lot of technical knowledge regarding whatever the knowledge that has computer hardware, because we know that computer system know only one language, that is nothing but binary language. So we have to communicate with the computer only in binary format, that is in 01. So operating system ka means kya hai ki aapko ye aise type ka interface provide karta hai jisse koi bhi नॉर्मल यूजर जिसे टेक्निकल नॉलेज नहीं है वैसा भी यूजर कंप्यूटर के साथ बातचीत कर सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है. सो एज आई टोल्ड यू एन ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ प्रोग्राम. विच प्रोग्राम? इट इज अ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम. रिमेंबर दिस थिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सॉफ्टवेयर, इट इज नॉट अ हार्डवेयर, बिकॉज अवर सॉफ्टवेयर हैज बीन डिवाइडेड इन टू टू टाइप्स. First is system software and second is application software. तो system software means क्या होता है? जो software system को run करवाने के लिए use होते हैं, ऐसे software को हम system software कहते हैं. और जो software कोई भी particular task perform करने के लिए use होते हैं, उन्हें हम application software कहते हैं. जैसे normal sense सिस्टम सॉफ्टवेयर इज नथिंग बट योर ऑपरेटिंग सिस्टम. जैसे हम हमारे मोबाइल फोन के साथ कुछ ना कुछ वर्क करते हैं तो वो हमें एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड करता है. ऑपरेटिंग सिस्टम है इसीलिए आप सभी एप्लीकेशंस को रन कर सकते हैं. जैसे आप व्हाट्सएप ओपन कर सकते हो, फेसबुक ओपन कर सकते हो, देन यू कैन ओपन द गूगल ब्राउजर. ठीक है ना? तो सारे ब्राउजर्स और सारे भी एप्लीकेशन है वो किसके अंदर आएंगे? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर आएंगे. और जो ऑपरेटिंग सिस्टम आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को रन करवाने के लिए, ऐसे सॉफ्टवेयर को हम सिस्टम सॉफ्टवेयर कहेंगे. लाइक द एग्जांपल्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर आर यूअर ऑपरेटिंग सिस्टम, देन कंपाइलर, देन इंटरप्रिटर, assembler, all these are the operating system. So इसके examples क्या है application software के? जैसे आप Microsoft Suite, Office Suite के साथ काम करते हो, includes Notepad, then your PowerPoint. These are nothing but the examples of application software. तो आपका operating system क्या है? So it is nothing but it is a software program which acts as an interface between the user of computer and computer hardware. So this is the definition of operating system. Now next, what is the purpose of operating system? Operating system ka main purpose kya hai? It provide an environment to the user so that it can run all application programs on it. Matlab aisa platform provide karta hai wo user ke liye jiske upar remaining application programs run ho sakte hai. Jaise hum notepad open karte hain,
वर्ड के ऊपर काम करते हैं, पावर पॉइंट के ऊपर काम करते हैं, कोई भी ब्राउजर ओपन करते हैं उसके ऊपर काम करते हैं, वो सारे क्या है, एप्लीकेशन प्रोग्राम्स। अब एप्लीकेशन प्रोग्राम्स क्यों रन हो सकते हैं, बिकॉज देयर इज ऑपरेटिंग सिस्टम, दैट्स वाई। बिकॉज हर एक यूजर एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ कम्युनिकेट करता है, मतलब उसको यूज करता है, तो एप्लीकेशन प्रोग्राम क्यों रन हो रहे हैं, बिकॉज देयर इज ऑपरेटिंग सिस्टम, दैट्स वाई यूजर कैन कम्युनिकेट डायरेक्टली विद योर कंप्यूटर हार्डवेयर। Next, there are two main goals of operating system. First is primary goal and second is secondary goal. ठीक है? Now, what does mean primary goal? The primary goal is nothing but to make the computer system convenient to use. अब conveniently हमें क्यों use करना है? Because जैसे कि मैंने पहले कहा कि अगर operating system नहीं है तो user computer hardware के साथ communicate कर सकता है, बट उसको उतना नॉलेज चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर को सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज समझती है, तो हर एक इंस्ट्रक्शन हमें कंप्यूटर को बाइनरी लैंग्वेज में देने पड़ेंगे। ठीक है, अगर आपको कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम को यूज करना है या रन करना है, बट हमें क्या करना है कि कंप्यूटर सिस्टम को कन्वीनियंटली यूज करना है, मतलब इतना हमें हमारे ऊपर हेडेक नहीं देना है। हमें डायरेक्टली अगर इफ आई वांट टू यूज द नोट पैड, आई हैव टू ओपन दैट नोट पैड, टाइप समथिंग एंड क्लोज इट। ओके, सो दैट इज नथिंग बट सो दैट यूजर, एनी यूजर, दोज नॉट हैविंग एनी टेक्निकल नॉलेज कैन कम्युनिकेट विद योर कंप्यूटर हार्डवेयर ओनली विद द हेल्प ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। तो उसका पहला गोल है टू मेक द कंप्यूटर सिस्टम कन्वीनियंट टू यूज। नाउ व्हाट इज द सेकेंडरी गोल? सेकेंडरी गोल इज नथिंग बट टू यूज द कंप्यूटर हार्डवेयर इन एन इफिशियंट मैनर, मतलब यूजर कंप्यूटर हार्डवेयर को इफिशियंट मैनर में यूज कर सके, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का सेकंड गोल है। अब इफिशियंटली क्यों? क्योंकि कंप्यूटर सिस्टम के साथ इतने सारे डिवाइसेस कनेक्टेड रहते हैं, अब उसमें हार्डवेयर डिवाइसेस कनेक्टेड रहेंगे, उसमें कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल रहेंगे, तो सारे लोगों को प्रॉपरली मैनेज करने के लिए, उनको प्रॉपरली यूज करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम आपको हेल्प करता है। So this is nothing but the secondary goal of operating system. Now next, so there are certain examples of your operating system that I have shown here. First is Linux operating system, MS-DOS operating system, Ubuntu operating system, BlackBerry, Android, which will be used in your smartphones, macOS, then Apple, Windows, Microsoft Windows. It is a familiar operating system because multiple users or so many users prefer to use this operating system in their computers. Okay, so these are the examples of your operating system. Now, let's see what is the work of operating system. Okay, so here I have shown operating system interact with or communicate with each and every devices as well as application programs of your computer. So as I shown in figure, operating system communicate with hard disk, that is nothing but hard drive. It also communicate with keyboard, mouse, printer, monitor, as well as so many application programs run on operating system. That's why operating system also have to communicate with the application programs. Okay, so this is nothing but the work of operating system. Now next, what is the function of operating system? Let's see. Before looking onward the functions of operating system, the computer system has been roughly divided into four sections. Okay, so let's see it one by one. First is your components of computer system. Okay, components of computer system. First is your hardware. Next. So let's say as shown here components of computer system. First is hardware. Hardware consists of what? CPU, memory, as well as IO devices. Now next is your operating system, so that via which your user can communicate with the system. On operating system, several application programs can run, like your compilers, database, video games, your WhatsApp, whatever. Okay, next, our fourth one is user. So your computer system has been roughly divided into four sections.
hardware, operating system, application programs, as well as users. So the diagram is shown here. At the lowermost part, there is your computer hardware. After the computer hardware, there is operating system. On operating system, you can run various application programs, as I shown here. Then the user can communicate with the operating system, or you can say system hardware, with the help of application programs. Because if you want to open, if you want to execute any application program, it should be run on operating system. And if you want to communicate with the computer system, you have to use the operating system like this. Next we have to see the functions of operating system. So let's see it one by one. What are the functions of operating system? So our first function is to help users to execute programs. As I already told you, operating system hai to hi aapke application program run ho sakte hai. But agar operating system nahi hai to aap computer ke sath communicate nahi kar sakte. Isliye operating system kya karta hai? Baki ke programs run hone ke liye aapko help karta hai. Now next function is what? जैसे आप कोई भी program execute कर रहे हो, तो जाहिर सी बात है कि program execute करते समय कुछ ना कुछ errors आएगा, तो वो errors को prevent करने के लिए और आपको computer system को properly use करने के लिए हम लोग मतलब operating system क्या करता है? Error को handle करता है. So to control the execution of program, to prevent the errors and improper use of operating system, this is the another function of operating system. ठीक है, so इसको हम ये भी बोल सकते हैं, it viewed as a control program. Now the next function is it also make the provision for the security and confidentiality of information in the computer system. It means that हमारे computer में बहुत सा data store है. अब वो डेटा को सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी चाहिए, क्योंकि कोई भी आगे हमारा डेटा एक्सेस कर सकता है. उनको कॉन्फिडेंशियलिटी प्रोवाइड करनी चाहिए. अब कॉन्फिडेंशियलिटी का मीनिंग क्या है कि अगर मैंने आपको डेटा सेंड किया तो वो डेटा सिर्फ कौन देखना चाहिए? मैं और आप लोग. कोई थर्ड पार्टी उस डेटा को एक्सेस ना करे. दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ योर कॉन्फिडेंशियलिटी. तो ये भी चीज आपको कौन प्रोवाइड करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम. मतलब ये प्रोविजन प्रोवाइड करता है कि आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो सिक्योर्ड मैनर में रहे और कॉन्फिडेंशियल रहे. नाउ द नेक्स्ट फंक्शन इज इट आल्सो वर्क्स एज अ रिसोर्स अलोकेटर. अब रिसोर्स अलोकेटर क्यों कहा है? क्योंकि पता है हमें कि कंप्यूटर सिस्टम में बहुत सारे रिसोर्सेस है, जैसे आपका सीपीयू हुआ, मेमोरी हुआ, हार्ड डिस्क हुआ, RAM हुआ, then your input output devices. तो ये इतने सारे programs आपके computer system में run हो रहे हैं, तो कौन से program को कौन सा components लगने वाला है या कौन से resources लगने वाले हैं, ये भी decision कौन लेता है? operating system. अगर operating system नहीं है और ये सारे के सारे decision अगर user लेता है तो क्या होगा? user के ऊपर headache आ जाएगा, problem create होगा कि वो एक बंदा कौन सी चीज handle करेगा. इसीलिए वो सारा burden लोगों ने ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर डाल दिया है कि भाई चलो जो भी प्रोग्राम आएगा, जो भी प्रोसेस आएंगे, उसको कितने रिसोर्सेस लगने वाले हैं, ये सारी चीजें कौन हैंडल करेगा? ऑपरेटिंग सिस्टम. दैट्स व्हाई इट वर्क्स एज अ रिसोर्स अलोकेटर. नाउ द नेक्स्ट फंक्शन इज इट एलिमिनेट्स द डुप्लीकेट एफर्ट्स इन द डेवलपमेंट ऑफ द कॉम्प्लिकेटेड रूटीन्स. जैसे कि हम बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाते हैं या सॉफ्टवेयर्स बनाते हैं, तो उस वक्त हमें छोटे छोटे रूटीन्स की जरूरत पड़ती है. मतलब अगर एक बार आपने एक आधा सब रूटीन बना लिया, इफ आई हैव राइट सम लाइंस ऑफ कोड, ओके दिस इज अ सब रूटीन, तो ये अगर मैंने फॉर एग्जाम्पल यूज किया एक प्रोग्राम में, ये जो सब रूटीन है मैंने एक प्रोग्राम में यूज किया, अगर मुझे फिर से दूसरा प्रोग्राम बनाना है एंड इफ आई हैव टू यूज दैट सब रूटीन अगेन, व्हाट शुड आई हैव टू डू? आई शुड हैव टू राइट दिस कोड अगेन एंड अगेन? नो, इट वोंट बी पॉसिबल. व्हाई? बिकॉज़ यू कैन सेव द टाइम फॉर राइटिंग द कोड. ओके, सो अब आप उसके लिए क्या करोगे? सेम सब रूटीन आप एज इट इज इस प्रोग्राम में यूज कर सकते हो. Getting? तो इससे क्या होगा कि आपका कोड लिखने का टाइम सेव होगा. ओके, सो दैट इज नथिंग बट यूज का लास्ट फंक्शन, सेकेंड लास्ट फंक्शन था कि वो आपको सेम कोड बार बार लिखने की जरूरत नहीं है. आप उस सब रूटीन को मल्टीपल टाइम्स अलग अलग सॉफ्टवेयर में यूज कर सकते हो. नाउ द लास्ट फंक्शन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम इज इट वर्क्स एज अ प्रोसेस शेड्यूलर. दिस इज द इम्पॉर्टेंट टास्क ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम.
अब ये क्यों है? क्योंकि हमें पता है कि हमारे कंप्यूटर्स में अलग अलग प्रोसेसेस एग्जीक्यूट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पर बता रही हूँ, देखो यहाँ पे मेरे पास P1 और P2 दो प्रोसेसेस है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि अगर मुझे दो प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है, तो सबसे पहले कौन सी प्रोसेस एग्जीक्यूट होंगी ये डिसीजन हम नहीं लेंगे, ये डिसीजन कौन लेगा? ऑपरेटिंग सिस्टम। मतलब फॉर एग्जाम्पल P2 को एग्जीक्यूट करने के लिए फॉर एग्जाम्पल 2 मिनट्स लग रहे हैं और P1 को एग्जीक्यूट करने के लिए 5 मिनट्स लग रहे हैं, तो ऑपरेटिंग सिस्टम के पास बहुत सारे एल्गोरिदम्स हैं प्रोसेस शेड्यूल करने के लिए। मैं उसमें से आपको एक एल्गोरिदम बताती हूँ, शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट। मतलब जिस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए कम टाइम लगने वाला है वो प्रोसेस पहले एग्जीक्यूट होंगे। इसके हिसाब से आप ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे शेड्यूल करेगा, सबसे पहले वो P2 को एग्जीक्यूट करेगा और बाद में वो P1 को एग्जीक्यूट करेगा। सो दिस इज नथिंग बट योर प्रोसेस शेड्यूलिंग। इट मींस दैट व्हिच प्रोसेस यू शुड हैव टू एग्जीक्यूट फर्स्ट, दिस डिसीजन विल बी टेकन बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट, नाउ वी हैव टू स्टडी सम सर्विसेस इन ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम हमें 3 टाइप्स के सर्विसेस प्रोवाइड करता है। So let's see it one by one, services of operating system. So our first service is IM, that is nothing but information management. Our second service is PM, that is nothing but process management. And our last service is MM, that is nothing but your memory management. अब ये सारी चीजें क्या है, हमें इन services की क्यों जरूरत है? अब हमें पता है कि हमारे कंप्यूटर में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर है। अब उस इन्फॉर्मेशन को स्टोर करना, उसको मॉडिफाई करना, उसको रिट्राइव या फिर हम बोल सकते हैं उसको सर्च करना, उसको डिलीट करना, ये सारी चीज़ें हम किसके थ्रू करेंगे? ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू करेंगे। मतलब इन्फॉर्मेशन को मैनेज करने का काम कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। और इसी इन्फॉर्मेशन के ऊपर वो अलग अलग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जैसे स्टोर करना, रिट्राइव करना, डिलीट करना, मॉडिफाई करना, साथ में उसी इन्फॉर्मेशन को किसी फाइल में स्टोर करना या किसी डायरेक्टरी में स्टोर करना। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपको ऑपरेटिंग सिस्टम IM के थ्रू प्रोवाइड करता है कि फॉर एग्जाम्पल कि एखादी, जैसे मैंने अगर एखादी इन्फॉर्मेशन लिखी है, ठीक है, वो इन्फॉर्मेशन मुझे लगता है कि बाकी लोग सिर्फ उसको रीड करें, उसको मॉडिफाई ना करें, तो ये क्या है? इट इज़ नथिंग बट राइट टू एक्सेस दैट फाइल। मतलब उस फाइल को कौन एक्सेस कर सकता है? अब एक्सेस करेगा तो किस तरह से एक्सेस करेगा? क्या वो उसको रीड करेगा या सिर्फ राइट करेगा या दोनों भी चीजें करेगा? सो इट एंश्योर्स दैट विच पर्सन हैज टू एक्सेस विच फाइल, ओके। इसकी भी गारंटी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम देता है। दैट इज नथिंग बट इट ऑल द सर्विसेज कम्स अंडर द IM। नेक्स्ट सर्विस इज PM, दैट इज नथिंग बट प्रोसेस मैनेजमेंट। जैसे मैंने पहले बताया कि अगर फॉर एग्जाम्पल मल्टी यूजर एनवायरमेंट में हम काम कर रहे हैं, मल्टी यूजर मीन्स क्या होगा? CPU एक ही होगा, ठीक है, सिर्फ टर्मिनल अलग अलग होंगे, ठीक है। अब इस टर्मिनल पे क्या होंगे? मल्टीपल यूजर्स बैठेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे P1 पर्सन बैठा है, यहाँ पे P2 बैठा है, यहाँ पे P3, एंड ऑल दिस टर्मिनल्स आर कनेक्टेड टू द सिंगल CPU। अब हमें पता है कि CPU एट अ टाइम एक ही टास्क को कंप्लीट करता है या एक ही इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करता है। हमें वो दिखाता है कि भाई मैं एट अ टाइम मल्टीपल प्रोसेस को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, लेकिन रियल में क्या होता है? CPU एट अ टाइम एग्जीक्यूट्स ओनली 1 इंस्ट्रक्शन। दिस इज अ रियलिटी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि हमें प्रोसेस को शेड्यूल करना पड़ेगा कि कौन से प्रोसेस के बाद कौन सी प्रोसेस एग्जीक्यूट होनी चाहिए। तो ये शेड्यूलिंग का काम भी कौन करता है? आपका प्रोसेस मैनेजमेंट के थ्रू होता है। मतलब अल्टीमेटली ये कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। नाउ आवर थर्ड सर्विस इज नथिंग बट मेमोरी मैनेजमेंट। अब हमें पता है कि मेमोरी इज अ क्रिटिकल पार्ट ऑफ एवरी कंप्यूटर सिस्टम। इवन आप मोबाइल की बात करोगे तो उसमें भी मेमोरी क्रिटिकल पार्ट है। तो कंप्यूटर सिस्टम में आप अगर, जैसे कि ये बताना चाहते हैं कि कोई भी प्रोसेस एग्जीक्यूट होने वाली है, कोई भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने वाला है, तो सबसे पहले उस प्रोग्राम को रैम में आना जरूरी है। इफ यू वॉन्ट टू प्ले सिंगल सॉन्ग, अगर आपको एक सिंगल सॉन्ग भी प्रोवाइड करना है तो पहले उस सॉन्ग को कहाँ पे आना पड़ेगा? मेमोरी में आना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके वो सॉन्ग प्ले होगा। मतलब जो भी इंफॉर्मेशन आपको क्या करनी है? एग्जीक्यूट करनी है, जो भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना है, सबसे
सबसे पहले उस प्रोग्राम को रैम के अंदर आना जरूरी है। अब ये भी चेक करना पड़ेगा कि रैम में जगह है क्या उसको लाने के लिए। ओके, सो फॉर चेकिंग द स्पेस वी यूज द मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक्स। मतलब ये क्या करता है कि वो चेक करता है कि कितनी मेमोरी फ्री है और कितनी मेमोरी मतलब जिसमें डेटा है। ठीक है, इट चेक्स दैट हाउ मच मेमोरी इज अलोकेटेड और नॉट फॉर कमिंग द प्रोग्राम विद इन द रैम। ओके, सो दिस दिस आर नथिंग बट द सर्विसेज ऑफ योर ऑपरेटिंग सिस्टम। नाउ वी हैव टू एट लास्ट वी हैव टू स्टडी द सिस्टम कॉल्स रिलेटेड विद ईच एंड एवरी सर्विसेज। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी द सिस्टम कॉल्स कम्स अंडर द इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट। नेक्स्ट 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 Let's see the system calls in information management. So our first system call in information management is create a file. अब ये system calls है क्या? That is the question. तो system calls क्या करता है? It acts as an interface. Okay, this is nothing but your system call. It acts as an interface between the process and computer system. Sorry, operating system. तो ऑपरेटिंग सिस्टम और प्रोसेस के बीच में वो क्या करता है? इंटरफेस करके एक्ट होता है। जैसे कि अगर मुझे एक खाली फाइल ओपन करनी है तो ओपन करने के लिए हम क्या करते हैं? डबल क्लिक करते हैं। तो फिर वो एप्लीकेशन प्रोग्राम क्या करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम को बताता है कि भाई मुझे ये फाइल ओपन करनी है। हम जितनी भी एक्टिविटी कंप्यूटर के ऊपर करते हैं वो सारी की सारी एक्टिविटी सिस्टम कॉल के थ्रू जाती है। ठीक है, तो जैसे कि हम इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के सिस्टम कॉल्स देखेंगे, क्रिएट अ फाइल, देन क्रिएट अ डायरेक्टरी, इफ यू वांट टू क्रिएट अ लिंक देन इट इज अनदर सिस्टम कॉल, इफ यू वांट टू ओपन अ फाइल यू माइट बी क्लोज अ फाइल। ये सारे क्या है? सिस्टम कॉल्स है आपके इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के। जैसे कि अगर आपको एक आधा डेटा रीड करना है तो वो डेटा रीड कहाँ से करोगे आप? क्योंकि आपको पता है वो डेटा कहाँ पे स्टोर है? फाइल में स्टोर है। ठीक है, तो उस फाइल से डेटा आपका आना चाहिए सबसे पहले बफर में। ठीक है, इफ यू वांट टू रीड द डेटा देन यू शुड हैव टू रीड द डेटा फ्रॉम फाइल टू बफर। मतलब पहले वो डेटा फाइल से बफर में आएगा तब जाके आप उसको रीड करोगे। एंड इफ यू वांट टू राइट द डेटा यू विल राइट द डेटा फ्रॉम बफर टू फाइल। अगर आपको किसी फाइल में डेटा राइट करना है तो सबसे पहले आप बफर में लिखो और फिर वो वहां पे जाएगा फाइल में जाएगा। ठीक है, देन नेक्स्ट इज योर रीड एंड रिटर्न्स द फाइल स्टेटस एंड चेंज द वर्किंग डायरेक्टरी। सो दीज आर नथिंग बट द सिस्टम कॉल्स ऑफ इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट। नेक्स्ट वी विल सी द सिस्टम कॉल्स इन प्रोसेस मैनेजमेंट। ठीक है, तो हम वन बाय वन देखेंगे कि जैसे कि फर्स्ट सिस्टम कॉल्स क्या है? क्रिएट अ चाइल्ड प्रोसेस। मतलब एक आधी पेरेंट प्रोसेस है उसका आप क्या कर रहे हो? चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट कर रहे हो, ये भी एक सिस्टम कॉल हुआ। नेक्स्ट, वेट फॉर अ चाइल्ड प्रोसेस टू टर्मिनेट। मतलब जब तक ये चाइल्ड प्रोसेस कंप्लीट नहीं होती तब तक ये पेरेंट प्रोसेस क्लोज नहीं होगी। ठीक है, सो द पेरेंट प्रोसेस मस्ट हैव टू वेट टू टर्मिनेट द चाइल्ड प्रोसेस। नेक्स्ट सिस्टम कॉल इज टर्मिनेट अ प्रोसेस। अगर आपको किसी भी प्रोसेस को टर्मिनेट करना है, क्लोज करना है, तो वो भी एक सिस्टम कॉल होता है। नेक्स्ट सिस्टम कॉल इज ब्लॉक अ प्रोसेस। ब्लॉक प्रोसेस मतलब वो प्रोसेस कहाँ पे जाएंगी? आईओ के लिए जाएंगी, कोई आईओ ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए चली जाएंगी, तो वो प्रोसेस आपकी ब्लॉक स्टेट में चली जाएंगी। नेक्स्ट इज यू आर रेडी अ प्रोसेस। मतलब एक आधी प्रोसेस एग्जीक्यूट होने के लिए रेडी है तो वो रेडी क्यू में जाएंगे, तो वो एक अनदर सिस्टम कॉल है। नेक्स्ट यू आर चेंज द प्रियोरिटी ऑफ प्रोसेस। जैसे अब इस पॉइंट को एक्सप्लेन करती हूँ मैं कि आपके पास P1 और P2 दो प्रोसेस है। मतलब P1 के बाद P2 एग्जीक्यूट होने वाली है। करंटली ये P1 के पास क्या है? आपका CPU है, मतलब प्रोसेसर है। मतलब प्रोसेसर करंटली P1 को एग्जीक्यूट करता है। बट ऐसी सिचुएशन आएंगी कि एक आधी P3 नाम की प्रोसेस आएंगी जिसकी प्रियोरिटी, जिसका इंपॉर्टेंस P1 और P2 से ज्यादा होगा। उस वक्त क्या होगा? CPU इस प्रोसेस को स्टॉप कर देगा और डायरेक्टली CPU कहां पे चला जाएगा? इस P3 के पास। दैट इज नथिंग बट ऑन टाइम प्रोसेस रन होते समय उसकी प्रियोरिटी चेंज हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट सिस्टम कॉल इज डिस्पैच अ प्रोसेस। डिस्पैच अ प्रोसेस मतलब अगर आपके दो प्रोसेस है P1 P2, ये कहां पे है? रेडी क्यू में है। अब एक प्रोसेस को कहां पे भेजना है हमें? CPU के पास भेजना है रन होने के लिए, तो उसको वहां से हटाओ और CPU के पास भेज दो। इसको क्या बोलते हैं? डिस्पैच अ प्रोसेस। इट मींस दैट यू हैव टू शिफ्ट दैट प्रोसेस टू द CPU फॉर एग्जीक्यूशन। नेक्स्ट सिस्टम कॉल इज सस्पेंड द प्रोसेस। सस्पेंड द प्रोसेस मतलब प्रोसेस का एग्जीक्यूशन आप क्या कर देते हो? स्टॉप कर देते हो।
और उसका नेक्स्ट सिस्टम कॉल है रिज्यूम अ प्रोसेस, मतलब जहां पे आपने उसका एग्जीक्यूशन स्टॉप कर दिया वहां से वो प्रोसेस क्या होंगी, जब बाद में जब कभी आप उनको एग्जीक्यूट करोगे तो वहीं से वो प्रोसेस स्टार्ट होंगी। सो दिस आर मेथड। और लास्ट है आपका डिले अ प्रोसेस। डिले अ प्रोसेस मतलब कभी कभी हमें जरूरत पड़ती है खाते प्रोसेस को लेट एग्जीक्यूट करने के लिए, तो वो भी सिस्टम कॉल आपके कहाँ पे आएगा, प्रोसेस मैनेजमेंट के अंदर आएगा। और अभी हमारा लास्ट टॉपिक है सिस्टम कॉल्स अंडर मेमोरी मैनेजमेंट, दैट इज नथिंग बट MM। तो यहाँ पे सिर्फ दो ही सिस्टम कॉल्स है। पहला सिस्टम कॉल है अलोकेट अ चंक ऑफ मेमोरी टू अ प्रोसेस, मतलब मेमोरी का कुछ पार्ट आप कोई नए प्रोसेस को क्या करोगे, अलोकेट करोगे। और अगर एक खाली प्रोसेस बहुत टाइम से एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं तो आप क्या करोगे उस प्रोसेस के लिए, मतलब वो मेमोरी डी अलोकेट करोगे। सो दिस इज द सेकंड सिस्टम कॉल, इज नथिंग बट फ्री द चंक ऑफ मेमोरी फ्रॉम अ प्रोसेस, मतलब बहुत सारे टाइम्स अगर आप उस प्रोसेस को यूज नहीं कर रहे हो तो खाने के लिए वो मेमोरी क्या हो रही है, वेस्ट हो रही है, तो उस प्रोसेस को वहां से डिलीट कर दो ताकि उतनी जगह कोई इंपॉर्टेंट प्रोसेस के लिए अलोकेट हो सकती है। सो टुडे वी हैव स्टडीड व्हाट इज ऑपरेटिंग सिस्टम, व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड एज वेल एज द सर्विसेज दैट आर परफॉर्म अंडर ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड द सिस्टम कॉल्स रिलेटेड विद ईच एंड एवरी सर्विसेज। So here is some assignment questions that has been asked in board exams, like first is what is operating system and what are its function, second is what are the three main areas in which operating system divides its services, give some examples, as I already told you that there are three services IM, PM, MM. Next is what is information management, leads to the system calls. Then what is process management, leads the system calls, and at last leads the what is memory management and leads the system calls. So thank you.